वो बोला तो सुना नहीं। हाँ। सुना नहीं। हाँ क्या बोला? तुम्हें सुना लगा। नहीं वैसे तो बोलते कुछ नहीं है, क्या मालूम बाई चांस। बाई चांस मुझे बोल देगी कि कहाँ जाना है, तो क्यों आए, रख लो। टिकट कहाँ है। टिकट तो पुलिस वाला नहीं पूछेगा, टीटी होगा तो पूछेगा। मैं और रफीक हम लोग जोकर लेने के लिए गए थे। जोकर लेके हम लोग आ रहे थे, वहाँ से उधर से आए ऐसा रेलवे क्रॉस करके निकल जाएंगे।